चैनल पॉपटॉक स्वागत। तो आज आम रिव्यू करिया 2021 BS6 ग्लैमर। तो ये देखिए कौन फीचर अच्छी कौन स्पेसिफिकेशन इंजिन अच्छी BS6 कौन चेंजेस अच्छी। यदि आपड़ आग को ये गाड़ी किणवार अच्छी कि गाड़ी अच्छी वीडियो निश्चय देखूँ वीडियो शेष जाए देखूँ। तो आप देखिए ये हूँ 2021 BS6 ग्लैमर। तो फास्ट कथा गाड़ी लुक और डिजाइन उपर। तो ये आपको स्पोर्टी लुक और एग्रेसिव लुक मिल जाऊँगी। तो किसी लोक ये नुआ लुक ये पसंद आसुनी बरम पुराना लुक पसंद आस बट मत तो फिलहाल नुआ लुक पसंद आस। तो आप निश्चय कमेंट करी कहते कि आप नुआ या फिर पुराना कौ लुकटा पसंद आस। देन देखिए गाड़ी इंजिन एंड पावर उपर। तो ये मिल जाऊँ 125cc इंजिन जो 10.6 Nm टॉर्क एट 6000 RPM मिल जाऊँगी। देखिए पावर तो ये 8 किलोवाट पावर मिल जाऊँगी एट 7500 RPM। देन देखिए गाड़ी डायमेंशन्स उपर। तो ये मिल जाऊँगी लेंथ 2051 mm और हाइट देखिए ये मिल जाऊँगी 1074 mm। नेक्स्ट देखिए गाड़ी ग्राउंड क्लीयरेंस के। तो मिल जाऊँ 180 mm ग्राउंड क्लीयरेंस जोटा मोर सफिशिएंट। और ये BS6 मिल जाऊँ। तो आपको सब प्रकार सेंसर मिल जाऊँ। अराउंड चेक कर 10टा पाखे सेंसर मिल जाऊँ। ऑयल सेंसर हीट सेंसर तो भेराइटी सेंसर मिल जाऊँ। देन देखिए गाड़ी वेट उपर। तो ये आपको ड्रम वेरिएंट बाइक रे आपको वेट मिल जाऊँ 122 kg और डिस्क आपको 123 kg वेट मिल जाऊँ। एंड गाड़ी चलने को बहुत ज़्यादा स्मूथ अच्छी। तो ये आपको 5 गियर बॉक्स ऑप्शन मिल जाऊँ। एंड आपको तो ये सब ऑटोमेटिक BS6 तो सब प्रकार सेंसर कंट्रोल मिल जाऊँ। देन धर आपको 10 लीटर ऑयल कैपेसिटी टैंक मिल जाऊँ। एवं तो आम कैटालिटिक कन्वर्टर जोटा BS6 गोटे सूचना देकी यहाँ गोटे BS6 बाइक बोली। तो ये देखिए गाड़ी एनालॉग एंड हाफ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो आप देखिपे यहाँ आपको हाफ डिजिटल एंड एनालॉग मिक्स मिल जाऊँ। स्पीडोमीटर एनालॉग एंड फ्यूल वगैरह। तो ये न्यूट्रल पास लाइट एंड आइटेनर आपको यहाँ आपको हॉर्न मिल जाऊँ। तो आप यार जो लोगो एनिमेशन टाइप अच्छे तो बहुत ब्यूटीफुल अच्छी। एंड लेफ्ट साइड आपको साइड इंडिकेटर हॉर्न मिल जाऊँ। राइट हैंड आपको IS3 स्विच मिल जाऊँ जोटा बहुत हेल्प दिए ट्रैफिक रे। गाड़ी ऑटोमेटिक 5 सेकेंड पर स्टार्ट थे ऑफ हो जाए। तो ये 10 लीटर का टैंक कैपेसिटी मिल जाऊँ। तो आप देखिए तो आपको एनिमेशन बहुत सुंदर मिल जाऊँ। और बहुत सारी इनफॉरमेशन मिल जाऊँ। BS6 न्यूट्रल साइड स्टैंड मतलब लोगो मिल जाऊँ रेड कलर रे। और मिल जाऊँ टायर साइज कहले बहुत आपको 18 इंच मिल जाऊँ। और ट्यूबलेस टायर सपोर्ट मिल जाऊँ। तो आप डिजिटल मीटर देखुए गोटे सर्विस सेंटर आस। तो गाड़ी मोर फास्ट सर्विस गाड़ी 500 to 750 किलोमीटर फास्ट सर्विस अच्छी। तो गाड़ी मोर ऑटोमेटिक सर्विस आसीगले तो सर्विस सेंटर सिंबल आस सर्विसिंग का। तो यहाँ गोटे फीचर अच्छी। देन गाड़ी रे आपको मिल जाऊँ फ्रंट टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक शॉक अब्जर्वर और पछपटे आपको 5 स्टेप एडजस्टेबल हाइड्रोलिक सिस्टम मिल जाऊँ। कथा गाड़ी टायर साइज और सस्पेंशन उपर। तो आपको फ्रंट टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सिस्टम मिल जाऊँ। और रियर में आपको 5 स्टेप एडजस्टेबल हाइड्रोलिक शॉक अब्जर्वर मिल जाऊँ। टायर साइज आपको फ्रंट रे 80/100 और रियर में आपको 100/80 mm टायर मिल जाऊँ। एंड बहुत सारा ट्यूबलेस टायर जोटा भल फीचर। एंड देखिए गाड़ी ब्रेक्स। तो ये गाड़ी मोर डुअल ड्रम ब्रेक अच्छी। तो ड्रम ब्रेक साइज बोथ फ्रंट एंड रियर अच्छी 130 mm और डिस्क 240 mm। तो आप पछपटे सब लाइट मिल जाऊँ LED रो। तो आप ब्रेक में आप LED लाइट मिल जाऊँ। ठीक है बेस्ट फीचर अच्छी। तो आपको ये बाइक रिगार्डिंग किसी क्वेश्चन आप मन डाउट अच्छे तो आप कमेंट सेक्शन में पचारि पारती। तो मुझे आंसर निश्चय देवी। और ये गाड़ी फास्ट सर्विसिंग वीडियो मैं जल्दी मो चैनल आसा जाऊँगी। तो वीडियो को भल लगे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दिए।